हाय फ्रेंड, आज फिर एक नया वीडियो लेके आ गया। होंडा साइन, इसके इंजन में साउंड थोड़ा प्रॉब्लम है। ये सही करेंगे हम लोग, न्यू टाइमिंग चेन फिट करेंगे। तो पुराना वाला निकल लेते फटाफट से। 10 नंबर का दो नीचे बोल्ट होगा, वो खुलना पड़ेगा। टाइमिंग चेन का पैड भी खुलना पड़ेगा, जिस तरफ टेंशनर रहता है उस तरफ। साइलेंसर वाला ये तो खुलेगा नहीं, इसमें हेड गैस्केट भी रहता है, वो वाला खुलना पड़ेगा। तो फटाफट से एक इधर हो गया, एक नीचे भी होता है, नीचे वाला भी खुलना पड़ेगा। तो फ्रेंड, चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साइड में बेल आई घंटी मिलेगा, उसको भी प्रेस करें, ताकि आगे जितना भी वीडियो डालो इस चैनल में आपका नोटिफिकेशन हमेशा पहुंचते रहे। अगर पहले से ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत बहुत धन्यवाद। तो वीडियो शुरू से अंत तक देखें। टाइमिंग का कितना कीमत है सब हम बता देंगे। और वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा ये, ठीक है ना। अगर छोटा में करेंगे तो समझ में नहीं आएगा फिर। तो निकाल लेते, थोड़ा बहुत पेशकश से चलना भी पड़ता है यहाँ पे। चलो नीचे वाला खोल लेते। चलो भाई खुल जाओ खुल जाओ। तो कभी कभी थोड़ा टाइम लगता है, कभी कभी जल्दी भी हो जाता है। कोई भी काम फिर हड़बड़ी करने से फंस जाता है, टाइम भी ज़्यादा लगता है। ज़्यादा हड़बड़ी भी सही नहीं। देखो ये अभी फंस गया, चलो निकालो, निकाल जाओ, निकल गया। चलो देखिए, पुराना है नया, नया वाला तो मालूम चलता है, नया वाला चलो फंसाते। तो अक्सर फिर जैसा सुपर हो गया, गैलेमर हो गया, टाइमिंग सेंस सेम ही होता है। साइन हो गया, ये सब टाइमिंग सेंस जल्दी ख़राब नहीं होता है, साउंड भी नहीं करता है जल्दी। स्प्लेंडर वाला जो है वो थोड़ा आवाज़ करता है, वो हम मानते। कोई कोई टाइमिंग सेंस जैसा अच्छा भी निकलता है, लगाने से 2 साल 3 साल आराम से चलता है। कोई कोई टाइमिंग सेंस ओरिजिनल भी 6 महीना 4 महीना भी साउंड निकल जाता है। जैसा स्प्लेंडर हो गया, सीडीडॉन हो गया, पैशन हो गया, मगर सुपर हो गया, ग्लैमर हो गया, साइन हो गया, जल्दी ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता है। 3 4 साल आराम से चल जाता है। टाइमिंग चेन हम ओरिजिनल ही ज़्यादा लगाते हैं। लोकल जैसा, लोकल क्या, डायमंड का आ गया, रोलन का आ गया, वो भी अच्छा है। तो फ्रेंड, जैसा रोलन हो गया, डायमंड हो गया, बिल्कुल सही है, ये क्लास माल है। मगर डायमंड रोलन वो भी फिर थोड़ा 19-20 निकलता है, ओरिजिनल चाहिए। बिहार पार्ट्स में 19-20 निकल गया, क्या करो, थोड़ा ध्यान से लेना पड़ेगा। का टाइमिंग से बार बार खुलने का चीज़ नहीं है, एक बार अगर सही माल लग गया तो चलते रहेगा। बिहार पार्ट्स में थोड़ा सा दिक्कत आने लगा। जैसा टाइमिंग किट, अगर टाइमिंग चेन का सिर्फ टाइमिंग चेन लगाते हैं, अगर रोलर वोलर सही रहता है तो बिल्कुल सही होता है। अगर थोड़ा 19-20 रहता है, हम लोग सोचते हैं चलो लगाते हैं, 3 महीना 2 महीना 4 महीना में साउंड निकलना आ जाता है, फिर कैसा खिरखुर खिरखुर आवाज़ आता है। अगर पूरा किट लगा देते, खर्चा थोड़ा ज़्यादा आता है, मगर साउंड बिल्कुल टंस। और जो बाइक है वो चलाने में बहुत मज़ा आता है। अगर गाड़ी का साउंड ही सही नहीं है इंजन का, तो चलाने में भी मज़ा है। जैसे चलेगा 50 में खरखुर खरखुर आते रहेगा, तो मज़ा नहीं आएगा चलाने में। गाड़ी का साउंड भी रहेगा अच्छा, तो चलाने में भी मज़ा आएगा। नहीं, अभी बाइक मेरा चल रहा है, और अगर अंदर से आ जाएगा घरघुर घरघुर तो सही नहीं होगा, मूड ख़राब हो जाएगा। चलो लाइट का मदद लेना पड़ता है, तो अंधेरा भी हो गया। चलो अभी देखो, इसमें आ गया मैग्नेट का लॉक ऊपर का तरफ। इधर हम लोग का टाइमिंग चेन का स्पॉकेट जो है ऊपर वाला, बिल्कुल सही हेड का टाइमिंग में फटाफट से 8 नंबर बॉल हम लोग फिट कर लेते। बिल्कुल टाइमिंग में। तो फिर से एक बार बोलते,
चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साइड में बेल है घंटी मिलेगा उसको भी प्रेस करें। अगर घंटी प्रेस नहीं कीजिएगा तो नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो बोल गया अरे ये बंदा तो वीडियो छोड़ता ही नहीं है। वीडियो हम हमेशा छोड़ते हैं, हफ्ता में 1 या 2, पहले छोड़ता 2-3, अभी करीब अभी भी छोड़ेंगे 2-3, टाइम लगेगा। 2 आएगा, 1 तो कंफर्म आएगा मगर टाइम लगेगा थोड़ा 1-2 महीना। तो बिल्कुल टाइमिंग में मैग्नेट फंसा के अभी टाइट कर देंगे। टाइमिंग चेन का स्पोर्ट कार नंबर बोल भी अब मैग्नेट का भी टाइट कर देंगे, ठीक है ना। तो मैग्नेट पकड़ने के लिए हमारे पास दूसरा देसी जुगाड़ है। कभी छेनी फंसाते हैं, कभी जैसा बजाज में जो गाड़ी का साथ टूल्स आता है ना, फिर 19 नंबर का एक पत्ती फंसाने वाला वो पाइप आता है, वो पाइप फंसा लेते हैं। जो हाथ का सामने मिलता है वही फंसा लेते हैं, मगर ध्यान से फंसाना होगा। सिर्फ फंसाने से नहीं होगा, नहीं तो टूटने का भी खतरा होता है। थोड़ा सोच समझ के फंसाना पड़ेगा। चलो फटाफट से फंसा लेते हैं। तो हम कोशिश करते फिर वीडियो छोटा बनाने के लिए, मगर काम ही है मेरा, ऐसा ऐसा काम आ जाता है। छोटा बनाने से कुछ भी समझ में नहीं आएगा। चलो टाइट कर लेते फटाफट से। हो जाओ भाई, टाइट हो जाओ। ये तो दोनों टाइट हो चुका है। चलो एक बार फिर से चेक कर लिए। कहीं अंदर का मामला है, थोड़ा ध्यान से टाइट उट करना पड़ेगा। दोबारा चेक करने से पैसा नहीं लगेगा भाई, थोड़ा टाइम ही ना लगा, कोई बात नहीं, काम तो एक बार में सक्सेस हो जाएगा। कोई भी बाइक एक बार सेटिंग होने के बाद भी अगर प्रॉब्लम आ जाता है, कोई गड़बड़ हो जाता है, खुलने में इतना ख़राब लगता है, बहुत ख़राब लगता है। चलो फंसाते अभी मैग्नेट को। इसका इंजन ऑयल भी हम लोग चेंज कर देंगे। चलो भाई अभी मीडियम से टाइट कर लेते हैं। अभी हम लोग कर देंगे टाइट। फंस जाओ भाई यहीं पे। वो बजाज का टूल का साथ आता है पाइप का तरफ, ये फंसाएंगे हम लोग। चलो फंस टाइट करते हैं अभी। मैग्नेट की है भाई, सोच से टाइट करना पड़ेगा। एक बार किया हुआ था फिर स्प्लेंडर का, थोड़ा नाट में प्रॉब्लम आया था, बिल्कुल सक्सेस हो गया, टाइट भी कंप्लीट। ऐसे इधर खुलने का टाइम, इधर टाइट करने का टाइम। तो फटाफट से अभी 8 नंबर भी टाइट कर लेते हैं। तो स्प्लेंडर का मैग्नेट का वो नाट स्लिप था, तो फिर हम सोचे नहीं खुलेगा। चलो फंसो भाई फंसो। चलो ये भी हो गया कंप्लीट। तो नाट थोड़ा सा लूज हो गया तो मैग्नेट आवाज़ करने लगा घप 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 घप। तो फिर खुले, देखते मैग्नेट में प्रॉब्लम है। तो हमेशा मैग्नेट का नाट टाइट फुल करना ही सही। वो थोड़ा स्लिप टाइप का था, हम सोचे चल जाएगा,
फिर दोबारा हम दूसरा नया नट लगे तरीका लगा के लगा दिए। 2 साल हो गया भाई, अभी भी चलता है वो स्प्लेंडर। तो इधर का काम देखिए लगभग कंप्लीट हो गया, ठीक है ना। चलो इपिनियम को अभी फंसा लेते। थोड़ा घुमा के फंसाते, आराम से फंस जाएगा। बूस भी फंसा देते। बूस का बाहर का सर एक वाशर भी रहेगा, बूस छोटा सा एक बूस। ये हो गया रॉड। चलो बूस भी फंस गया। अभी पैकिंग में थोड़ा रेसिबन तो डालेंगे हम लोग। थोड़ा इसमें रेसिबन पुराना सब उठा लेते हैं। चलो नया रेसिबन यहाँ से हम लोग फिर लगाते हैं, ताकि लीकेज का मामला ना आए सामने। बिल्कुल सक्सेस हो जाएगा एक बार में। तो थोड़ा बहुत पुराना वाला उठाना चाहिए, नहीं तो नहीं फंसेगा। तो फंसाओ। तो हम लोग अभी फंसाते रेसिबन। चलो ये जम जाता है, इसलिए इधर भी छेद करना पड़ता है। कभी से तो छोड़ेंगे नहीं इसको, ठिप्पी से नहीं खुला तो कहीं से तो निकलना ही पड़ेगा। चलो ये भी जाम हो गया, इधर से निकाल लेते, अभी निकल जाएगा ये। चलो निकल गया फटाफट से, 2 आदमी लग गए। ये साइन का काम भी हो जाएगा, हम लोग का काम भी तमाम। तो बंद करके हम लोग निकल जाएंगे घर। फटाफट से हम लोग कोशिश करते हैं फटाफट से फिट करने का। और एक आदमी बाहर में काम कर रहा है, थोड़ा बहुत काम है, रनिंग काम। चलो भाई फंस जाओ। चलो फंस गया बिल्कुल। अभी 8 नंबर का बोल्ट है, वो भी टाइट करना पड़ेगा। 2-3 बोल्ट थोड़ा सा बड़ा है साइज में, वो ध्यान से फंसाना होगा। और सेल्फ का साइड में एक छोटा भी आता है, उसमें बड़ा लग जाएगा तो भाई थोड़ा रिस्क है, टूट जाएगा मेन पल्ला का ऊपर से। तो फटाफट से बोल सब फंसाते 8 नंबर और टाइट कर लेते इसको। चलो भाई टाइट हो जाओ, जल्दी टाइट हो जाओ। तो फिर हम फटाफट से टाइट कर लेते। ऐसा ऐसा काम आता है फिर ज़्यादा हड़बड़ी करने से भी नहीं होता है। हर काम हड़बड़ी से नहीं होता है फ्रेंड, ये बात ध्यान रखिएगा। तो फटाफट से इधर टाइपिट का काम भी कंप्लीट बिल्कुल सही है। टाइट कर लेते, सब फिट कर लेते। फिट करके फिर इंजन ऑयल डाल के स्टार्ट भी करेंगे, इसका साउंड भी सुनाएंगे। हो गया कैस्ट्रोल, कैस्ट्रोल एक्टिव हो गया। डालते इंजन ऑयल, इसका कलर देखें। इस ओ भाई डालो, इससे भी गाढ़ा होता है, लाल टाइप का होता है वीडोल, और इससे मोटा भी होता है, ठीक है ना। थोड़ा अगर पुराना बाइक है तो वीडोल बिल्कुल सही है मेरा ख्याल से। तो अब अपना अपना चॉइस है, जो जो ढालते हो वही सही है। कर देते स्टार्ट, देखिए
बिल्कुल सही है। स्टार होते हैं ऐसा भी वन मारे साउंड सुना देता है, सुनाई देगा ना साउंड देखो। तो फिर इसका जो टाइमिंग चेन का काम था, अभी भी बाइक इस तरह है होंडा साइड, ठीक है ना, इसका टाइमिंग चेन हम लोग बदल दिए, देखिए अभी भी इस तरह, तो बंद कर दीजिए इसको। टाइमिंग चेन हम लोग फिट कर दिए, थोड़ा बहुत टाइम लग गया, दूसरा बाहर में भी काम आ गया इसलिए छोड़ दिए थे, ठीक है ना। तो टाइमिंग चेन का काम कंप्लीट हो गया, फिर ना साउंड भी बिल्कुल सही हो गया, इसका दूसरा भी काम हुआ इधर कंप्लीट हो गया। तो फिर वीडियो अगर आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।